बहुत समय पहले की बात है। सुनापुर नाम के गांव में एक भाई बहन रहते थे। भाई का नाम कमल और बहन का नाम नेहा था। कमल बेहद आलसी था। वह कोई भी काम करने से कतराता था। एक दिन नेहा ने तंग आकर कहा, कमल, तुम हमेशा खेलते रहते हो, कभी कोई काम क्यों नहीं करते? माँ और मैं कब तक सब कुछ करती रहेंगी? कमल चिढ़ गया और बोला, मेरी मर्जी, मैं छोटा हूँ, जो मन करेगा वही करूँगा। जब मेरा समय आएगा तब काम कर लूँगा। कमल नाराज होकर घर से बाहर चला गया। नेहा चिंतित होकर उसके पीछे चली गई। नेहा उसका पीछा करते करते जंगल में चली गई। लकड़ी चला और वो पास की नदी में गिर गया। नेहा, मुझे बचाओ, मैं बह रहा हूँ। कमल की आवाज दूर होती गई। कमल बहते बहते नदी के दूसरे किनारे पहुंचा और बोला, अरे ये मैं कहाँ आ गया? ये कैसा महल है? जैसे ही वह बाहर निकला, एक जलपरी उसके सामने प्रकट हुई। रुको बेटा। तुम इस महल में जाना चाहते हो? जलपरी ने पूछा। कमल बोला, हाँ, लेकिन आप कौन है? मैं इस जादुई महल की रखवाली करती हूँ। इस महल में तुम्हें सब कुछ मिलेगा, खेल, खाना, आराम। बस एक बात याद रखना, बिना मेरी इजाजत के बाहर नहीं जा सकते। कमल ने सोचा, ठीक है। मुझे कुछ दिन आराम चाहिए, और वह महल में चला गया। महल का दरवाजा अपने आप बंद हो गया। वाह, कितना सुंदर महल है, कमल ने कहा। मुझे एक नर्म पलंग चाहिए। तुरंत एक पलंग हाजिर हो गया। वह सो गया। इधर नेहा गांव वापस लौटी और सबको बताने लगी कि कमल नदी में गिर गया था। लेकिन जब सब लोग नदी पर पहुंचे तो वहां कोई नदी ही नहीं थी। सबने उसे ढूंढा लेकिन कोई सुराग नहीं मिला। कमल जादुई महल में खुश तो था, लेकिन कुछ ही दिनों में उसे माँ और नेहा की याद सताने लगी। एक दिन उसने सोचा, अब बहुत हुआ, मुझे घर लौटना चाहिए। वह जैसे ही बाहर जाने लगा, एक झटका लगा और वह बहुत दूर जा गिरा। वह रोने लगा। मुझे घर जाना है, मुझे जाने दो। अभी जलपरी आई। क्या हुआ कमल? मुझे यहाँ नहीं रहना, मुझे घर जाना है। मैं अब मेहनत करूँगा, किसी को शिकायत का मौका नहीं दूंगा। जलपरी मुस्कुराई और बोली, ठीक है, जाओ। कमल जैसे ही घर पहुंचा, नेहा बोली, अरे तुम तो अभी जंगल गए थे लकड़ी काटने। कमल हैरान रह गया। उसे एहसास हुआ कि जब तक वह महल में था, समय वही थम गया था। अगली सुबह वह जल्दी उठा और जंगल में लकड़ी काटने गया। जब वह लौटा तो माँ और नेहा बोले, कमल, तुम बहुत बदल गए हो बेटा, हमें माफ कर दो। कमल ने कहा, नहीं माँ,